Hi, this is Shishita Day and you're watching me on Desi Feed. Rang par se bhige chunar wali rang par se. सबसे पहले मैं कलर लगाती प्रियंका और शालीन को लड्डू। पता नहीं क्यों मुझे लड्डू का कुछ अलग तलब लगती है होली के दिन। हर होली में चार पांच लड्डू तो मैं खाई जाती हूँ। एंड अनदर थिंग ठंडाई। हैप्पी होली। तो ये हमारा था प्री होली सेलिब्रेशन, क्योंकि इस साल पहली बार मेरी ज़िंदगी में मैं होली के दिन इंडिया के बाहर रहूँगी, जर्मनी में रहूँगी, माइकल के देश में रहूँगी और उनके फैमिली के साथ होली खेलूँगी, होली मनाऊँगी और उनको भी दिखाऊँगी कि हमारे देश का ये कितना बड़ा ब्यूटिफुल ओकेशन है, फेस्टिवल है। बट डेफिनेटली आई विल मिस यू ऑल। आप लोगों के साथ मिस करूँगी होली खेलना, मम्मी पापा के साथ मिस करूँगी होली खेलना। तो इसीलिए कर लिया एक प्री सेलिब्रेशन और जितना हो सके हमने थोड़ा सा डांस किया, ठंडाई भी पिया और रंगों से थोड़ा खेला। एंड या इट्स फन। प्लानिंग तो कुछ नहीं होता है, सिर्फ कपड़ों का सोचने में पड़ जाती हूँ कि वाइट कपड़े, शिट लास्ट ईयर का तो कपड़ा गंदा हो गया, वो तो फेंकना पड़ेगा। इस साल कौन सा कपड़ा पहनूंगी, कौन सा वाइट कपड़ा पहनूंगी, कुर्ता होगा या सलवार सूट होगा या अनारकली होगा या लहंगा होगा, दैट इज़ द ओनली थॉट विच कम्स। अनदर थिंग, होली का माहौल तब से लगता है जब इन्वाइट्स आना शुरू हो जाता है कि होली है, हमारे साथ आ जाइए ऑन 8th of March दिस ईयर, राइट? तो वो जो इनवाइट्स आने लग जाते हैं ना, और इस बार जब इनवाइट्स ऑलरेडी आना शुरू हो गया था, मेरा दिल दुख रहा था ऐसे सोचते हुए कि मैं इधर नहीं रहूंगी और उधर रहूंगी। बट या कभी भी नहीं, होली के दिन सुबह 9 बजे मम्मी मुझे उठा के खुद तैयार करके बाहर भिजवा देती थी कि चल ले खेल ले। और वहाँ पे इट वाज आल्सो लिटिल सेफ, क्योंकि वो सोसाइटी के अंदर होता था अपना और सारे हम उम्र वाले बच्चे ही खेलते थे। पर फिर भी पूरा कीचड़ में लतपत, कलर में लतपत, पानी से पूरा गीला, हर 1-2 घंटे में मैं घर वापस आती थी और मम्मी को बोलती थी मम्मी वापस से चेंज करा दो। तो बहुत धमाल वाली होली खेल के आए, मतलब खेलती गई हूँ since my childhood. सबसे पहले मैं कलर लगाती प्रियंका और शालीन को। लड्डू। पता नहीं क्यों मुझे लड्डू का कुछ अलग तलब लगती है होली के दिन। हर होली में चार पांच लड्डू तो मैं खाई जाती हूँ। एंड अनदर थिंग ठंडाई, दैट्स कंपल्सरी। एक तो गर्मी भी बाहर इतना होता है, देन धूप होती है, तो ठंडाई इज कंपल्सरी एंड लॉट ऑफ वाटर टू हाइड्रेट योर सेल्फ। रंग पर से भीगे चुनर वाली रंग पर से। अब इतना चिल्लाया ना प्री होली में कि मेरा पूरा गला बैठ गया, तो अब मैं गाना नहीं गा सकती हूँ। मैं सबको कहना चाहती हूँ हैप्पी होली, हैव लॉट्स ऑफ फन, बट बी सेफ। सेफ होली खेलना, एक दूसरे के कलर में रंग मत मार देना और प्लीज़ इको फ्रेंडली कलर्स ही खरीदना, बिकॉज दैट्स नॉट वेरी हार्मफुल टू द स्किन एंड हेयर। और अपने जो स्ट्रेज है लाइक इंडी डॉग्स और इंडी कैट्स, उनके ऊपर प्लीज़ कलर मत लगाइए, क्योंकि उनके लिए कलर बिल्कुल सेफ नहीं होता है। सो हैव अ वेरी सेफ एंड ब्यूटिफुल कलरफुल होली।